फटाफट ले। अरे कहाँ दिक्कत है? महक तो कैडी आ रही है। तुम कहाँ ले होगे जी? मैं तो रोटी लेऊंगा लहसुन की चटनी की गैल। वो तो नो है हम पे। तो टैट के चार की गैल ले आऊं, कहाँ दिक्कत है? जी रोटी ही नो हम पे। तो फिर तुमने पूछा ही काहे को, मुंह कहाँ चाहिए? चलो छोटू, या मैं कहा है? ब्रेड है हमें। कहा चीज है यू? मौज आ गया है तो खाए क्या है? पन्नी वन्नी हैगी तो पे घर को पैक करवाए के ले जाऊंगा ना। बुर्रा अरे लौंडिया है तो तू कतई डेकोरेशन। अरे यू का हो रहा है? अरे बंदर कैसे पाद मार रहा है? लैटरिन कौन है? लैटरिन सीधी सीधी। अरे एक उड़े को हो जा, हट जा रे हट जा। उरे खुल जा, नहीं तो कच्चा में लिकट जाएगी। पीछे तक कछुआ सा झोंक रहा है। अरे कहाँ खवा दियो जहाज वाले ने? दस्त लगवा दिए। उरे तेरी। मैं जहाज को कप्तान बोल रहा हूँ। बाहर मौसम खराब होने की वजह से जहाज बहुत हिलेगा। यही मारे अपनी सीट बेल्ट ने बांध लो। अरे फूफा पता ना हमने कहाँ खवाया कहेंगे, पेट का मौसम खराब करवा दियो। उरे ओए उरे मैं बाहर नहीं निकल पा रहा। मेरे जूता डे सीट में फंस गए। डीजे अरे भाई कोई तो बचा लो। अरे पहले टेंशन कम है, अभी पौड़ी और खुल गया। भाई आज के बाद रहूं जहाजन में।